छुरिया नगर सहित आसपास क्षेत्र में हुए बारिश से नगर सहित आसपास क्षेत्र में किसानों के लिए जहां राहत मिली है, वहीं छुरिया नगर में बने हुए इंद्रप्रस्थ स्टेडियम में बारिश का पानी भर गया है। स्टेडियम पूरी तरह से तालाब बन गया है दिखाई दे रहा है। इंद्रप्रस्थ स्टेडियम पानी निकासी का रास्ता नहीं होने के कारण खेल का मैदान तालाब बन चुका है। इंद्रप्रस्थ स्टेडियम सड़क एवं आसपास का पानी खेल मैदान तक पहुंच चुका है। पानी निकलने की सुविधा नहीं होने के चलते स्टेडियम जलमग्न हो गया है। राधेश्याम शर्मा की रिपोर्ट।